हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम। तो उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे। तो आज का व्लॉग शुरू करने जा रहे हैं, व्लॉग नंबर 4। तो आज मैं आपको अपने रैबिट दिखाता हूँ। ये फीमेल और मेल को इकट्ठे छोड़ा है। ये देख, एक वो पीछे बैठा है और वो चूचा नजर आ रहा है आपको। ये भी थोड़े थोड़े बड़े हो रहे हैं। और इसमें हमने चूचों को रखा हुआ है। तोते कमेंट आते कि पूरी भी अपने ना वो दिखाओ, पूरी कॉलोनी। तो ये इतनी कॉलोनी है, ये इतनी। तो ये देख सकते हैं, इसमें रेड ब्लैक आइज भी हैं, ग्रीन आइज भी, ब्लैक आइज भी हैं और रेड आइज भी हैं। देखते हैं वो वाइट बैठे हैं, वो रेड आइज हैं। वो जो दो जोड़ा वो बैठा है, जूम करके। तो ये भी देख सकते हैं, ब्लैक आइज, रेड आइज। और ये खुजे लगाया तकरीबन 25 के लिए भी दाना रखा हुआ है। ये देख सकते हैं। और चूचों को ना मैंने आदि किया इस तरह से, मैं ना बर्तन लाता तो आते हैं। देखिए दोनों आ गया, चेक करें। तो इनको हमने फीड डाली है, 3 नंबर फीड डालनी है आपने। 3 नंबर, ये देखिए इस तरह की होगी 3 नंबर फीड, अगर आपके चूचे हैं तो। जो है ना, हमने ये नमक डाला हुआ है और एक इनका ये पाउडर होता है, मतलब तो ये डालता है। गर्मियाँ आ रही है तो इनको ना बर्फ रखना शुरू कर देनी है थोड़े मिनट, 1 महीने तक। तो इसलिए देख सकते हैं इन्होंने भी अब एक साथ जुड़ के बैठे हैं पानी ठंडी जगह के पास, पत्तों के ऊपर, क्योंकि गर्मियाँ आ रही है। तो भाई से बहुत से भाई पूछे थे कि आप खरगोशों की वीडियो नहीं डालते। भाई मेरे पास 2 रह गए हैं बस, तो इनकी क्या ही वीडियो बनेगी। उसके बाद ये चूचे हैं, ये हमने गमले उगाए हुए हैं। ये देख सकते, फिर ये बड़ा पौधा एक, इसकी तो बहुत ज़्यादा जरूरत थी हमने। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, चैनल को तो ऐसे ही हो, और बेल आइकन को दबा देना ऐसी और अच्छी वीडियो देखने के लिए। तो अल्लाह हाफिज़।